कि राज मुकुट है शीश पर लेकिन अद्भुत सन्यासी हूँ। राज मुकुट है शीश पर लेकिन अद्भुत सन्यासी हूँ। तीनों लोकों का मैं स्वामी फिर भी मैं बनवासी हूँ। राज मुकुट है शीश पर लेकिन अद्भुत सन्यासी हूँ। तीनों लोकों का मैं स्वामी फिर भी मैं बनवासी हूँ। अहंकार छल द्वेष से अनजान हूँ, कोई और नहीं मैं ही तो कण कण में विद्यमान हूँ। अहंकार छल द्वेष से अनजान हूँ, कोई और नहीं मैं ही तो कण कण में विद्यमान हूँ। और बाली का उद्धारी मुझको रावण का तुम काल कहो। बाली का उद्धारी मुझको रावण का तुम काल कहो। सिर्फ कौशल्या का नहीं मुझे कैकेयी का भी लाल कहो। बाली का उद्धारी मुझको रावण का तुम काल कहो। सिर्फ कौशल्या का नहीं मुझे कैकेयी का भी लाल कहो। और लक्ष्मण भरत मेरे भाई ऐसा मैं सौभागी हूँ। लक्ष्मण भरत मेरे भाई ऐसा मैं सौभागी हूँ। और रावण सा विद्वान मारा है इतना मैं दुर्भागी हूँ। द्वारिका में मैं ही विराजा मैं ही चारों धाम हूँ। द्वारिका में मैं ही विराजा मैं ही चारों धाम हूँ। सीता का समर्पित प्रेमी मैं राम हूँ। एक और इसी तर्ज में सुनिएगा कि वनवास मिलने पर मेरे राम जरा भी ना उदास हैं। वनवास मिलने पर मेरे राम जरा भी ना उदास हैं, क्योंकि वो जानते हैं कि उनकी सीता उनके पास है। वो राम जो अपने सम्मुख आने वाले की मनस्थिति भी जान लेते हैं। वो राम जो अपने सम्मुख आने वाले की मनस्थिति भी जान लेते हैं। अपनी सीता के कहने पर राक्षस मारीच को भी सोने का हिरण मान लेते हैं। जिस राम ने अपना कंटक राज्य हंसते हंसते छोड़ दिया, जिस राम ने अपना कंटक राज्य हंसते हंसते छोड़ दिया, सीता के वियोग ने उसको अंदर से तोड़ दिया। वो राम जिसका मन विकट से विकट समस्या में भी ना हारा है, उनकी सीता उनसे दूर हुई तो उन कोमल अखियों में अश्कों की धारा है। और बहुत बहुत शुक्रिया। परम पिता परमेश्वर बेचैनियों से जूझता है। मेरी सीता कहाँ है? तीनों लोकों का स्वामी पौधों पक्षियों और भंवरों से पूछता है। तीनों लोकों का स्वामी पौधों पक्षियों और भंवरों से पूछता है। अपनी गर्भवती सीता को मेरे राम ने वनवास भेजा मैं कतई न मानूंगा। अपनी गर्भवती सीता को मेरे राम ने वनवास भेजा मैं कतई न मानूंगा। और इतिहास का सबसे बड़ा प्रेमी मैं अपने राम को ही जानूंगा। एक मतलब कुछ शेर सुनिएगा कि वफा कर देती है सादे को भी बला का खूबसूरत। वफा कर देती है सादे को भी बला का खूबसूरत। बेवफाई बना देती है हूर को भी बदसूरत। ये जो कहते हैं चूड़ी वाले हाथ क्या कर लेंगे, ये जो कहते हैं चूड़ी वाले हाथ क्या कर लेंगे, बाखुदा हैरान रह जाएंगे देखकर चूड़ी वाले हाथों की ताकत। जब मैं दुनिया छोड़ूं तो उसकी एक तस्वीर मेरे जेब में रख देना। जब मैं दुनिया छोड़ूं तो उसकी एक तस्वीर मेरी जेब में रख देना। मुझे जन्नत में सबको दिखानी है कैसी होती है हूर की सूरत। मोहब्बत बर्बाद कर देती है, मोहब्बत बर्बाद कर देती है, कहने वाले गौर से सुने। मोहब्बत बर्बाद कर देती है, कहने वाले गौर से सुने। हर तरह से हर पहलू से बेहतर कर देती है मोहब्बत। ये सारे गुरूर में हैं, ये सारे सुरूर में हैं, इन्हें सुरूर में ही रहने दो। इश्क करने वालों से मत पूछो उनकी तबीयत। एक नज़्म और सुनिएगा कि काश मैं तुम्हारे गले का हार होता, काश मैं तुम्हारे गले का हार होता, फिर मेरा हर एक लम्हा बहार होता। बड़ी गौर से तुम्हारी बातें सुना करता और तुम्हारी आवाज़ से अपना दिन गुना करता। सारा दिन मैं तुम्हारी आवाज़ सुनकर चहकता रहता, तुम्हारी खुशबू से मैं भी महकता रहता। हर पल तुम्हारे चेहरे को तकता रहता, तुम्हारे चेहरे के नूर से मैं भी चमकता रहता। तुम्हारी छुअन की हसरत से मैं तुम्हें परेशान करता, तुम्हारे दिल के करीब रहता हूँ इसका गुमान करता। रात को जब तुम मुझको खुद से दूर करने जाती, मुझ में लगी गांठ को बड़ा मजबूत पाती। सर से उतारने की कोशिश करती, मैं बालों से उलझ जाता। किसी भी हाल में तुमसे जुदा होने से मुकर जाता। और सुनिएगा कि और ये पैगाम है कि मुझ पर हर हक तुम्हारा है, और ये पैगाम है कि मुझ पर हर हक तुम्हारा है। जो शख्स कल तुम्हारा था वो आज भी तुम्हारा है। मेरी आंखों में अब और किसी की गुंजाइश नहीं, तुम मेरी मोहब्बत हो मेरी फरमाइश नहीं। खुदा से तुम्हारी खुशी मांगी है मैंने कुर्बत नहीं, खुदा से तुम्हारी खुशी मांगी है मैंने कुर्बत नहीं। और तुम इबादत हो मेरी हसरत नहीं। नज़्में लिखूँगा तुम्हारे लिए मशहूर हो जाऊँगा, नज़्में लिखूँगा तुम्हारे लिए मशहूर हो जाऊँगा। तुम अगर देख लोगी तो कोयले से नूर हो जाऊँगा।
बहुत बहुत शुक्रिया। मेरी हर अधूरी सुबह की मुकम्मल शाम हो तुम, मेरी हर अधूरी सुबह की मुकम्मल शाम हो तुम, कभी हो दिल की बेचैनी, कभी रूह का आराम हो तुम। एक गज़ल और सुनिएगा बस। कि ना जाने कितनों को रात भर जगाती होगी, ना जाने कितनों को रात भर जगाती होगी, खूबसूरत मन से सबको अपना मुरीद बनाती होगी। ना जाने क्या करते होंगे वो लोग जिन्हें देखकर वो खुलकर मुस्कुराती होगी। शायद खुदा ने ही नूर बख्शा होगा उनको जिन्हें वो अपनी ज़ुबान से बुलाती होगी। पता नहीं कितनी इबादत करते होंगे वो लोग जिन्हें वो अपने दिल की बात सुनाती होगी। और चाँद तो केवल उसकी आंखों के बराबर खूबसूरत है, वो अपने चेहरे से रोज़ नई जन्नत बनाती होगी। आखिरी दो पंक्तियाँ बस। जब हम सब पर प्रकर्ष है ईश्वर का तो कोई कैसे बदसूरत होगा। जब हम सब पर प्रकर्ष है ईश्वर का तो कोई कैसे बदसूरत होगा। तुमको देखा है तो अंदाज़ा लगा है कि खुदा कितना खूबसूरत होगा। बहुत बहुत शुक्रिया।